चीन ने एक बार फिर दुनिया को हैरान कर दिया। एक नया कांच का पुल जो सीधा पहाड़ की धार से लटका हुआ है। नीचे गहरी खाई, ऊपर बस पारदर्शी कांच का सहारा। चलते समय ऐसा लगता है जैसे अभी कदम फिसले और सीधा अंधेरे में गिर जाएं। यह पुल निंज नदी के किनारे बनाया गया है, जहां पहुंचना आसान नहीं। या तो खतरनाक पहाड़ चढ़ो या उस कांच से बने डरावने लिफ्ट से जाओ जो खाई के बीच से सीधे आसमान की ओर उठती है। यह सिर्फ एक पुल नहीं, यह हौसले और इंजीनियरिंग का अद्भुत मेल है। क्या भारत भी ऐसे